हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। फर्स्ट साउंड हमारा जो है वो है डबल ई। अब यहाँ पर इस डबल ई का साउंड जो होगा हम हिंदी में इसे ई, बड़ी ई जो है साउंड, उस साउंड को यूज़ करेंगे। बड़ी ई का साउंड होता है वो हिंदी में होगा डबल ई, लॉन्ग साउंड। क्या करना आपको? लॉन्ग ई साउंड करना है। जैसे कि ये छोटी ई जो होती है वो ई और बड़ी ई लॉन्ग खींचते हैं, उस तरह से आपको डबल ई को भी इस तरह का ही साउंड क्रिएट करना है। एग्जाम्पल देखते हैं। बी डबल ई, बी, बी नहीं बी, बी का साउंड ब, और डबल ई का साउंड जो होगा वो बड़ी ई होगा, तो ब ई बी। अगला है पी, पी का साउंड प और डबल ई पी। स ई सी, यहाँ पर एस डबल ई डी, स ईड सीड, सीड नहीं सीड। अगला है आर, र डबल ई एल ईल, रील। अगला है एफ, फ डबल ई एल फील, फील। अगला है एफ, फ डबल ई टी, फीट, फीट। एफ, फ आर डबल ई, फ्री, फ्री। अगला है टी आर डबल ई, टी का साउंड ट, ट्री, ट्री। अगला है जी, ग साउंड होगा और ये आर डबल ई एन, ग्रीन, ग्रीन। जी आर ग्र और डबल ई एन ग्रीन। अगला है जी एल ग्ल, ग्ल ई ग्ली। फिर देखते हैं एक बार बी डबल ई बी, पी सी, सीड, रील, फील, फीट, फ्री, ट्री, ग्रीन एंड ग्ली। तो ये साउंड था। यहाँ पर हमें डबल ई साउंड को लॉन्ग साउंड खींच कर बताना है आपको उसको। देखते हैं अगला साउंड जो है ई ए। ई ए और डबल ई दोनों का ही साउंड यहाँ पर सेम होगा, इस बात का ध्यान देना आप। यहाँ पर जैसे कि डबल ई को मैंने बड़ी ई कहा था, वैसे ही ई ए के लिए भी हम बड़ी ई का ही यूज़ करेंगे। ये भी लॉन्ग साउंड है ई। स्पेलिंग्स अलग अलग लेकिन साउंड दोनों का सेम होगा। देखिए एग्जाम्पल यहाँ पर है एस ई ए, ये भी हम साउंड ऐसा करेंगे सी, एस ई ए, स ई सी, स, और ये ई, सी। अगला है टी, टी का ट, ई ए ई, ट ई टी। पी, प, पी, पी। अगला है र ई ए डी, रीड, रीड। बी का साउंड ब, ई ए डी, ईड, ब ईड बीड। अगला है ल, एल का साउंड ल, ई ए के लीक, लीक। अगला है एल ई ए एफ, लीफ, एस ई ए टी, सीट, सीट। एंड एच का साउंड होगा ह, हीट। और आखिरी हमारा है टीम, टी का साउंड ट, ईम, टीम। तो एक बार देखते हैं एग्जाम्पल फिर से। एस ई ए सी, टी, पी, रीड, बीड, लीक, लीफ, सीट, हीट एंड टीम। तो फ्रेंड्स हमने अभी देखा दोनों ही साउंड को, डबल ई साउंड और ई ए साउंड, दोनों ही साउंड सेम है और हिंदी में हम इसे कहेंगे बड़ी ई, लॉन्ग ई का साउंड। तो चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है फील, फ्री एंड रीड, फील फ्री टू रीड। सेकेंड एग्जाम्पल है रीड एंड ग्ली, शी रीड विथ ग्ली, शी रीड विथ ग्ली। थर्ड एग्जाम्पल है see, be and leaf.
C, bee and leaf. I see a bee on a leaf. I see a bee on a leaf. Team, see, tea and tree. The team see a tea tree. फिफ्थ एग्जाम्पल है सी, ग्रीन, पी एंड ट्री. I see a green pea tree. I see a green pea tree. आखिरी एग्जाम्पल हमारा है सिक्स्थ है फील, हीट एंड टी. I can feel the heat of tea. I can feel the heat of tea. तो फ्रेंड्स हमने लेसन कंप्लीट कर लिया है. फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको रीडिंग के लिए कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं और अगर आप चाहते हैं रीडिंग के लिए बुक्स लेना तो मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है. आप वहाँ से जाकर रीडिंग के लिए बुक्स ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं जिससे आपको इंग्लिश रीडिंग करने में आसानी होगी. इन बुक्स में आपको सिंपल लैंग्वेज में सिंपल वर्ड्स के साथ स्टोरीज़ को दिया गया है तो आप इससे इंग्लिश रीडिंग आसानी से सीख पाएंगे और आपको और हेल्प मिल पाएगी. फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें. चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे. थैंक यू वेरी मच.